अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक खैरियत से होंगे। मास्टर मशीनरी कॉरपोरेशन पाकिस्तान की तरफ से आपकी खिदमत में एक और वीडियो लेके हाजिर है। आज की वीडियो बजट कंक्रीट मिक्सर मशीन के हवाले से है। ऐसे यूज़र्स जो मिनी साइज़ के कंक्रीट मिक्सर मशीन चाह रहे हैं जिसमें प्रायोरिटी उनकी अफोर्डेबिलिटी है, मुनासिब प्राइस में उनको मिक्सर मशीन मिल जाए, तो उन यूज़र्स के लिए ये बेस्ट चॉइस हो सकती है। ऐसे यूज़र्स के लिए है जो फ़र्स्ट टाइम कंस्ट्रक्शन करवाने जा रहे हैं, जिन्होंने ज़िंदगी में शायद एक दफ़ा कंस्ट्रक्शन करवानी है, तो हैवी इन्वेस्टमेंट मिक्सर मशीन पे नहीं करना चाह रहे, तो उनके लिए भी ये बेस्ट चॉइस है। तो चलें इसको चला के दिखाते हैं कि ये कितनी एफिशिएंटली आपकी कंक्रीट मिक्स करेगी। और वीडियो के एंड में मैं प्राइस भी ज़रूर इसकी मेंशन कर दूंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो बेसिक इसका बता देता हूँ। ये कंक्रीट मिक्सर है क्वार्टर बैग साइज़ की, यानी कि एक सीमेंट के बैग के 4 हिस्सों में डिवाइड करें तो क्वार्टर बैग की कंक्रीट ये एक दफ़ा में मिक्स करेगी। और उसके अलावा इसको हमने पावर किया है पेट्रोल इंजन के साथ। 7 HP का पेट्रोल इंजन इस पर इंस्टॉल किया गया है। आप इसको इलेक्ट्रिक पे भी कन्वर्ट करके चला सकते हैं। तो अभी इसको रन करके आपको चला के चेक कराते हैं। प्राइस जानने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा।